दोस्तों देखा जाए तो दूध हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा लाभकारी होता है। आप और हम सभी को मालूम है कि दूध कई रोगों की दवा है। साथ में दूध में बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं। आपको बता दें कि दालचीनी को दूध में मिलाकर पीने से शरीर तंदुरुस्त होता है। इसके साथ ही ये खाने के स्वाद को भी दोगुना कर देता है और ये खूबसूरती में भी चार चांद लगा देता है। यदि आप दूध में दालचीनी का इस्तेमाल करते हैं तो यह आपको तंदुरुस्ती के साथ साथ फुर्ती भी देगा। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि दालचीनी वाला दूध कैसे बनाया जाता है। एक गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिला लें और आपका दालचीनी वाला दूध तैयार हो गया। आपको ज्यादा कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, बस एक गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच दालचीनी का पाउडर मिलाना है। दोस्तों इस दूध से आपको वो सारे फायदे मिलेंगे जिससे आपका शरीर ताकतवर हो सके, आपके चेहरे पर निखार आ सके। और इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको चाहिए केवल एक गिलास दूध और एक चम्मच दालचीनी पाउडर। दोस्तों ये दूध पीने से आपका शुगर लेवल भी ठीक रहता है, यानी कि डायबिटीज के रोगों के लिए भी दालचीनी वाला दूध बहुत फायदेमंद होता है। यदि आपको शुगर है तो आपको भी दालचीनी वाला दूध जरूर पीना चाहिए। अगर आपको नींद न आने की बीमारी है तो भी दालचीनी वाला दूध आपके लिए बहुत फायदेमंद है। सोने से पहले एक गिलास दालचीनी वाला दूध पीने से आपको अच्छी नींद आएगी और इसके बाद आपको किसी भी तरह की टैबलेट, गोली या जड़ी बूटी इस्तेमाल करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। केवल दालचीनी वाला दूध पीने से ही आपको गहरी और आरामदायक नींद आएगी। दालचीनी वाला दूध पीने से मोटापा भी ठीक होता है, यानी कि छूमंतर हो जाता है। आज के समय में मोटापे से बहुत सारे लोग परेशान हैं और मोटापा एक बहुत बड़ी बीमारी है। अगर आपको मोटापे को कम करना है, यानी कि मोटापे को घटाना है, तो आपको दालचीनी वाला दूध जरूर पीना चाहिए, क्योंकि दालचीनी वाला दूध पीने से आपका मोटापा कम हो जाएगा। तो दोस्तों हर रात सोने से पहले अगर आप दालचीनी वाला दूध पीते हैं तो एक महीने में ही करीब 4 से 5 किलो वजन बिना किसी डाइटिंग के और बिना किसी कसरत के आप कम कर पाएंगे, क्योंकि दालचीनी में इतनी क्षमता होती है कि आपका वजन एक महीने में ही 4 से 5 किलो ये कम कर सकता है। और आयुर्वेद विज्ञान इस बात को सिद्ध भी कर चुका है कि दालचीनी वाले दूध से मोटापा कम होता है। दोस्तों ये दूध पीने से सर्दी जुकाम बलगम आदि से भी बहुत जल्दी निजात मिलती है। तो यदि आपको भी सर्दी जुकाम और बलगम की प्रॉब्लम है तो आप भी दूध में दालचीनी का इस्तेमाल करिए। दालचीनी वाला दूध हमारी चमड़ी और हमारे बालों की समस्याओं को भी दूर करता है। इसमें पाए जाने वाले गुण चमड़ी में होने वाले इन्फेक्शन से बचाव करते हैं। साथ ही दालचीनी का सेवन करने से त्वचा की खूबसूरती बनी रहती है, इसलिए दालचीनी का सेवन जरूर करना चाहिए। दोस्तों इसके नियमित सेवन से गठिया की समस्या भी दूर होती है, अर्थराइटिस की समस्या भी कंट्रोल की जा सकती है और साथ ही जोड़ों के दर्द से भी पूरी तरह निजात पाया जा सकता है। तो दोस्तों आप भी आज से ही दालचीनी वाला दूध पीना शुरू कर दीजिए और देखिए इसके हैरतअंगेज फायदे। कैसी लगी ये जानकारी हमें कमेंट में जरूर बताइए। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी बांटिए और हमारे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आगे भी आपसे मिलते रहेंगे और ऐसी वीडियोस लाते रहेंगे। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। अपना ख्याल रखिए, हमारा इंतजार करिए। नमस्कार, जय हिंद।